हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत हमारे इस चैनल में। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा खांसी और जुखाम और कफ से राहत पाने के लिए क्या करें। दिन भर कफ के कारण खांस कर मानो जान ही चली जाती है। ऐसे में ज़रूरत होती है कि आप कुछ ऐसी चीज़ खाएं जो आपको तुरंत ही राहत दिला सके। और कफ दूर करने के लिए कफ सिरप वैसे तो बहुत ही असरदार होते हैं, मगर इनके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे चक्कर, नींद और आलस आना। सर्दी जुखाम से राहत पाने के लिए पुराने ज़माने में लोग घरेलू उपचार का सहारा लेते थे। यदि आप बाजारू कफ सिरप का सेवन नहीं करना चाहते हैं तो आप घर पर ही एक कफ सिरप तैयार कर सकते हैं। यह असरदार और कम लागत में बन जाती है। आइए जानते हैं कुछ असरदार घरेलू कफ सिरप बनाने की विधि। नंबर 1, शहद, नारियल तेल और नींबू। एक कटोरे में नारियल तेल गरम करें, फिर उसमें शहद मिलाएं। इस मिश्रण को अपनी चाय में डाल के ऊपर से नींबू निचोड़ कर पिए। नंबर 2, शहद, प्याज के रस और लहसुन। एक कटोरे में थोड़ा सा प्याज का रस गरम करें, फिर आंच बंद कर दें। गरम रस में लहसुन को कालिया डालें। इस मिश्रण को गर्म पानी में मिक्स करें और ऊपर से 1 चम्मच शहद का मिक्स करके पिए। नंबर 3, ब्राउन शुगर और गर्म पानी। 1 कप पानी उबालिए, उसमें 2 छोटे चम्मच ब्राउन शुगर डालें। जब यह पानी पीने लायक ठंडा हो जाए तब उसमें मिक्स करके पीने से खांसी कफ खत्म हो जाता है। नंबर 4, अदरक, लहसुन और काली मिर्च। 1 कप उबलते पानी में अदरक, लहसुन की 2 कलियां और काली मिर्च डालकर गरम करें। इससे दिन में 2 बार पिए, जल्द आराम मिलता है। नंबर 5, शहद और हर्बल टी। दिन में 2 बार हर्बल टी और शहद डालकर पीने से गले को तुरंत आराम मिलता है। नंबर 6, गरम नींबू का जूस। अगर आपका गला दर्द हो रहा हो तो नींबू गर्म पानी मिक्स करके पिए। आप इसमें चाहे तो थोड़ी शक्कर या नमक मिक्स कर सकते हैं। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हो।